तो एक्सपोर्ट पेपर कंफर्म हो गया है और इधर पीएनआर का नया पेपर भी मिल गया है। तो चलते खाली करते, खाली करके फिर लोड करते हैं। तो मैं एयरपोर्ट के अंदर एंट्री हो गया हूँ। तो अभी तो पता नहीं कहाँ पे खाली होगा। इधर एड्रेस दिया है E03202। देखते हैं कहाँ पे है ये लोकेशन। चलते आगे जाके पूछ लेते हैं। जहाज़ खड़ा है, इसका ये जहाज़ का पूरा अनलोडिंग ख़त्म हो गया है। आ गया, इधर ही मेरा गाड़ी खाली होगा। अभी E03 देखना पड़ेगा कहाँ पे है। वो लिखा है E02, मतलब इधर ही आसपास में होगा E03। मैं शायद ज़्यादा आ गया हूँ, 12 तक आ गया हूँ मैं।